हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैर से होंगे। और आज हम बात करने वाले हैं कोल्ड कॉफ टैबलेट के बारे में, जिसको बिंग्स कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। चलिए हम इसके फार्मूले की तरफ चलते हैं। तो इसमें पैरासीटामोल 325 mg में पाया जाता है, सिट्रीजिन 5 mg में पाया जाता है, फेनालिफ्रीन 5 mg में पाया जाता है। और इसको बिंग्स बायोटेक LLP कंपनी द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों, जैसे कि स्ट्रिप में आप देख पा रहे हैं, इसकी MRP 42 रुपये है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट जो है जनवरी 2024 है और एक्सपायरी डेट दिसंबर 2026 है। तो दोस्तों, हम इसके फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, नाक का बंद होना, नाक का बहना, गले में एलर्जी पड़ना, से दर्द होना, हेड एक जिसको कहा जाता है, बॉडी एक बदन में दर्द होना, इसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, इसकी डोज की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, इसकी कोल्ड कॉफ टैबलेट की डोज होती है 1 गोली सुबह, 1 गोली शाम। कोल्ड कॉफ टैबलेट को सुबह शाम लिया जाता है। अगर ज़्यादा परेशानी है तो इसको आप सुबह, दोपहर, रात में भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में कोल्ड कॉफ के बारे में जो आपको जानकारी दी, आपको कैसी लगी, और आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही।